हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल इंडियन टेक्नोलॉजी में फ्रेंड्स स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड्स ईयरफोन्स की जैक के बारे में। फ्रेंड्स, ईयरफोन की जैक के बारे में मैं आपको फुल डिटेल फ्रेंड्स बताऊंगा कि आपको कौन सी ईयरफोन लेनी चाहिए, कौन सी नहीं लेनी चाहिए। फ्रेंड्स, इसके बारे में फ्रेंड्स आज हम बताएंगे कि कौन सी ईयरफोन बढ़िया है, कौन सी बेकार। फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और फ्रेंड्स बेल को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको जैक के बारे में फ्रेंड्स आज बता रहा हूँ। फ्रेंड्स, नंबर 1 फ्रेंड्स आपको जैक के बारे में पहले बताऊँ। फ्रेंड्स, नंबर 1 है फ्रेंड्स मोनो साउंड। फ्रेंड्स, जो मोनो साउंड जैक है फ्रेंड्स, आपको उसमें एक ब्लैक कलर फ्रेंड्स एक ही रिंग आपको दिखाई देगा। उसमें फ्रेंड्स 2 ही वायर होंगे, सिर्फ एक होगा फुल प्लस, एक फ्रेंड्स माइनस। तो इसमें फ्रेंड्स वायर होंगे, इसमें लेफ्ट राइट कुछ नहीं होगा फ्रेंड्स, खाली मोनो और ग्राउंड होगा फ्रेंड्स, कुछ नहीं होगा। फ्रेंड्स, इसमें आपको इससे एक बराबर दोनों कान एयर्स का आपके एक बराबर दोनों कानों में आवाज़ फ्रेंड्स आएगी। आप अगर 8 डिफेक्ट सॉन्ग सुनेंगे तब भी एक ही बराबर फ्रेंड्स आवाज़ आएगी, चाहे आप सिंपल सॉन्ग सुनेंगे तब भी फ्रेंड्स आपको एक ही आवाज़ आएगी। फ्रेंड्स, नंबर 2 है फ्रेंड्स स्टूडियो साउंड। फ्रेंड्स, आपको इससे आप 8 डिफेक्ट सॉन्ग फ्रेंड्स सुन सकते हैं। इससे आपको 8 डिफेक्ट सॉन्ग सुनने का एहसास हो जाएगा फ्रेंड्स। लेकिन फ्रेंड्स, आपको इसमें माइक्रोफोन नहीं मिलेगा, इसमें आपको सिर्फ 8 डिफेक्ट सॉन्ग सुन सकते हैं फ्रेंड्स। इससे आप ऑडियो रिकॉर्डिंग नहीं कर पाएंगे फ्रेंड्स इस ईयरफोन से, स्टूडियो साउंड से। फ्रेंड्स, स्टूडियो साउंड आप ईयरफोन ना लें, ना ही फ्रेंड्स मोनो साउंड ले। फ्रेंड्स, आपको अगर लेनी है तो फ्रेंड्स आप लें स्टूडियो साउंड विद माइक। फ्रेंड्स, इस ईयरफोन में फ्रेंड्स आपको माइक्रोफोन भी मिलेगा फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स आप इससे ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स, 8 डिफेक्ट सॉन्ग भी सुन सकते हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, ये सबसे बढ़िया ईयरफोन्स होती हैं फ्रेंड्स, सबसे बेस्ट ईयरफोन्स फ्रेंड्स आपको यही है माइक्रोफोन वाली फ्रेंड्स, जिसमें आपको माइक्रोफोन फ्रेंड मिलेगा और 8 डिफेक्ट फ्रेंड्स सॉन्ग भी सुन लेंगे, जिसका नाम है स्टोरी साउंड विद माइक्रोफोन। इससे आप फ्रेंड्स 8 डिफेक्ट सॉन्ग भी सुन सकते हैं फ्रेंड्स, और आप ऑडियो रिकॉर्डिंग भी फ्रेंड्स कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फ्रेंड्स, बेल को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।